बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? सब खैरियत है? ठीक ठाक है जी। अल्लाह का फजल करे, जहाँ भी रहे खुश रहें, आबाद रहें। आज हम मैंने सरप्राइज़ देना है हमारे भांजे की सालगिरह है आज, सैगम की। आज वो 16 साल का हो गया, उसकी सालगिरह है। इसलिए हम पहले बैंक आए हैं, जहाँ से पैसे निकलवाएंगे और उसके लिए एक अच्छा सा मोबाइल लेंगे। उसको नहीं बताया, उसको तो वो स्कूल गया हुआ है, वो वापसी पे आएगा तो उसको सरप्राइज़ पार्टी भी देंगे और मोबाइल उसका गिफ्ट भी देंगे। अभी यहाँ से पैसे निकलवा रहे हैं, यहाँ से पैसे निकला के सीधे चलते हैं मोबाइल शॉप पे। वहाँ जाके मोबाइल ख़रीदेंगे। उसको सैमसंग पसंद है। उसका नया मॉडल है 12, 4 GB रैम है और 64 रोम है। वो उसको वो लेके देना है। अभी ये मोबाइल शॉप पे पहुँच रहे हैं, यहाँ से मोबाइल ख़रीदेंगे। ये देखिए, ये मेरे दोस्त की दुकान है। ये यहाँ से भी मोबाइल ले लिया, बस वो डिलीवर कर रहा है। ये मोइन साथ आया हुआ था ख़रीदारी करने के लिए। यहाँ से बस अभी निकल चलते हैं, वापस घर की तरफ जा रहे हैं। घर जाके अभी तकरीबन पहुँच आए हैं घर। यहाँ हमने अभी कढ़ाई गोश्त बनाया है, वो भी पार्टी में खाएंगे दिन को। काटो केक जी। अभी ये जैम के लिए गिफ्ट लाए हैं। जैम को गिफ्ट दे रहे हैं मोबाइल, जैम की 16वीं बर्थडे पर। जैम ठीक है, खाना वगैरह खा लेते हैं, फिर ना इसको अनबॉक्सिंग करते हैं, ठीक है? फिर चेक करते हैं मोबाइल कैसा है। अभी पहले खाना खा लें सब।
इसको अच्छी तरह अच्छे से इस्तेमाल करना। ठीक है। आज आपकी बर्थडे थी इसलिए आपको ये गिफ्ट मिला है। अब ये नहीं करना है ख़राब, इसको कर देना। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अभी हमें इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट व्लॉग में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़। हमारा चैनल पंजाबी विलेज व्लॉग ज़रूर सब्सक्राइब करें।